PRL मशीन से एक और सक्सेसफुल डिस्पैच। आज हम डिस्पैच कर रहे हैं uPVC डबल हेड वेल्डिंग मशीन असम के लिए। ये मशीन स्पेशली डिजाइन की गई है स्ट्रॉन्ग वेल्डिंग, परफेक्ट कॉर्नर फिनिश और हाई प्रोडक्शन स्पीड के लिए। हेवी ड्यूटी बॉडी, एक्यूरेट टेम्परेचर कंट्रोल और स्मूथ ऑपरेशन इस मशीन को बनाता है लॉन्ग लास्टिंग और रिलायबल। असम के कस्टमर को हम विश करते हैं सक्सेसफुल प्रोडक्शन और ग्रेट ग्रोथ। थैंक यू फॉर ट्रस्टिंग PRL मशीन, मेड इन इंडिया, मेड फॉर परफॉर्मेंस। PRL मशीन, uPVC मशीनरी का ट्रस्टेड नेम।